हेलो भाइयों दोस्तों, मैं साहिब लाल गार्डन में आपको स्वागत है। मैं यहाँ आम का पौधा लेके आया हूँ। इसको आम के पौधे में रोटेशन क्या क्या डाला हूँ मैंने, आप नीम खली, डीएपी, पोटास, फर्टिलाइजर, और इसमें हमारा कितना ग्रोथ हुआ है। पौधा पौधा आम फल लग गए हैं बहुत बड़े बड़े। और आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर करो, सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।